جزاك الله. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا وقائدنا وإمامنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد
كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قابل صد احترام حضرات علماء کرام، بزرگان محترم، برادران اسلام، طلبائے عزیز، فضلائے کرام، برادران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج بتاریخ 24 جمادی الاخرہ سن 1442 ہجری مطابق 7 فروری سن 2021 بروز اتوار بعد نماز عشاء وطن عزیز اسلامی جمہوریہ پاکستان اور اہل سنت والجماعت کی مشہور و معروف معیاری قدیمی دینی علمی تبلیغی اصلاحی درسگاہ جامعہ اسلامیہ باب العلوم کہروڑ پکا ضلع لودرا پنجاب پاکستان کے اس سالانہ اجتماع میں ہم سب کی شرکت باعث سعادت ہے. دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اسے ہماری بخشش، مغفرت اور نجات کا سبب اور باعث بھی بنا دیں. میں شکر گزار ہوں جامعہ کے محتمم الحاج غلام محمد عباسی صاحب دامت برکاتہم، شیخ الحدیث ممتاز عالم دین حضرت مولانا منیر احمد صاحب منور دامت برکاتہم العالیہ، اور اپنے محترم محب حضرت مولانا حبیب الرحمن صاحب جامعہ کی انتظامیہ اور متعلقین کا، جنہوں نے اس سالانہ اجتماع میں شرکت کی دعوت دے کر اس سعادت میں شریک ہونے کا موقع بخشا. میری آج کی گفتگو اور معروضات کا عنوان باب العلوم ہے. ہم سب باب العلوم میں جمع ہیں تو دل چاہا کہ آج گزارشات کا عنوان بھی باب العلوم ہو. آپ کو شاید یاد ہو میں نے ایک مرتبہ کہروڑ پکا کے ایک مدرسے کے پروگرام میں کہا، گفتگو کی تھی پکا پر، اور میں نے شیخ الحدیث حکیم العصر حضرت مولانا عبد المجید صاحب لدھیانوی رحمت اللہ علیہ کے جنازے پر یہ بات عرض کی تھی کہ کہروڑ پکا کا پکا آدمی چلا گیا. اس وقت معروضات کا عنوان پکا تھا اور آج باب العلوم ہے. وفاق المدارس العربیہ پاکستان نے اپنے ایک اجلاس میں، جو اس کی امتحانی کمیٹی کا تھا، اس میں یہ طے کیا تھا کہ چونکہ اس سال کرونا وائرس اور وبا کی وجہ سے ہمارا تعلیمی سلسلہ شوال المکرم میں حسب روایت نہیں ہو سکا تھا، عید الاضحیٰ کے بعد ہوا، ہمارے مدارس و جامعات میں تعلیم دیر سے شروع ہوئی، اگرچہ دیگر تعلیمی اداروں سے پہلے ہوئی اور دیگر تعلیمی ادارے بند تھے، چند دن پہلے کھلے، مگر اللہ کے فضل و کرم اور سبب کے درجے میں وفاق المدارس کی برکت سے
हमारे मदरसे पहले खुल गए और खुलने के बाद दोबारा बंद नहीं हुए। और मैं ये तहदीस नेमत के तौर पर अर्ज करता हूं कि हिंदुस्तान में दारुल उलूम देवबंद समेत तमाम इदारे मदरसे बंद हैं। मेरी मालूमात के मुताबिक मज़ाहिर उलूम सहारनपुर में तालीम शुरू नहीं हो सकी, हिंदुस्तान के दीगर मदारिस में तालीम शुरू नहीं हो सकी और दुनिया के दीगर ममालिक में तो मसाजिद भी बंद हैं। मदारिस तो बाद की बात है, लेकिन अल्लाह के फजल और करम से अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में मदरसे बंद नहीं, खुले रहे। सारे कहो अल्हम्दुलिल्लाह, बुलंद आवाज से कहो अल्हम्दुलिल्लाह, इतनी जोर से कहो कि सोने वाले जाग जाएं। बुलंद आवाज से कहो अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह जो जो अल्हम्दुलिल्लाह कहे इसको जन्नती बना दे, जो जो अल्हम्दुलिल्लाह कहे इसको मक्का मदीना दिखा दे, जो जो अल्हम्दुलिल्लाह कहे इसको अपनी रजा अता फरमा दे। अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान में मदरसे, मेरे साथ जवाब दो, पाकिस्तान में मदरसे बोलो बंद नहीं हुए। ये इस बात का पैगाम है कि किसी किस्म की भी आफत आ जाए, जिस तरह की भी आजमाइश आ जाए, इब्तिला आ जाए, इम्तिहान आ जाए, सुन लो मदरसा बंद नहीं होगा इंशाअल्लाह। वक्त चूंकि मुख्तसर है तो हमने अपने एक इजलास में यह तय किया था कि हमारा चूंकि तालीमी साल जरा देर से शुरू हुआ, इसलिए हम अपने सालाना इम्तिहानात भी जरा इस साल मुअख्खर करेंगे। पहले विफाक के तहत सालाना इम्तिहानात रजब में होते थे, अब हमारे इम्तिहानात अगले महीने शाबान में होंगे। तो मदारिस से भी दरख्वास्त की जाए कि वो भी अपना खत्म बुखारी और अपने तालीम की तकमील को जुमादिल उखरा की बजाय रजब में करें, ताकि जो शुरू में कमी रह गई उस कमी को दूर किया जा सके। मगर ये फैसला सब तक पहुंच ना सका। जामिया बाबुल उलूम जो विफाक का काबिले फख्र रुकन इदारा है, उस तक भी यह फैसला पहुंच ना सका, जिसकी बिना पर इन हजरात ने अपना यह खत्म बुखारी और तालीम की तकमील इस जुमादिल उखरा में कर ली। मेरे दिल में आया कि यह चूंकि बाबुल उलूम है तो इसके नाम की वजह से यह हुआ कि यह भी तमाम मदारिस और जामियात में खत्म बुखारी का दरवाजा बन गया है। ये बाबुल इज्तिमाआत भी बन गया, बाबुल उलूम जो था पाकिस्तान के मशहूर मारूफ और कदीमी मदरसों में, मशहूर मारूफ और पुरानी और कदीमी मदरसों में मेरी मालूमात के मुताबिक सबसे पहले खत्म बुखारी बाबुल उलूम में हो रहा है। यह बाबुल उलूम का कसूर नहीं, यह कसूर हमारा है, हम मानते हैं, हमने इनको इत्तला नहीं की। लेकिन इससे दो बातें मालूम हुई, एक तो इनकी करामत, यहां के असाज़ा बड़े बाकरामत हैं कि जिनके थोड़े वक्त में अल्लाह ने इतनी बरकत डाली कि बाकी मदरसों में अभी तक बुखारी खत्म नहीं हुई, अभी तालीम पूरी नहीं हुई, मगर अल्लाह ने यहां इनके औकात में इतनी बरकत डाली कि इन्होंने बाकी तमाम मदरसों से पहले अपनी तालीम को, निसाब को मुकम्मल कर लिया। इस पर ये काबिले मुबारकबाद हैं और साबित होता है ये बड़े करामत वाले असातिज़ा हैं, बाकरामत है। और दूसरी बात यह साबित हुई कि यह चूंकि दरवाजा है, यह बाबुल उलूम है,
तो शायद इस नाम की वजह से पूरे मुल्क में जो सालाना इज्तिमाआत दस्तारबंदी खत्म बुखारी और कुतुब हदीस और तालीम के खत्म के होने थे, इसने उसका दरवाजा बनना था, इसलिए अल्लाह ने यहां पहले करा दिया। क्योंकि दरवाजा पहले होता है, दरवाजे से दाखिल होकर आदमी अंदर जाता है। ये इसके नाम की बरकत भी है। तो ये बाबुल उलूम तो था ही, ये बाबुल खतमात भी बन गया, बाबुल इज्तिमाआत भी बन गया। अल्लाह ताला इसको मुबारक फरमाए और कबूल फरमाए। और मेरे बाईं तरफ जो इस तकरीब के दुला हैं, फुजला हैं, इनको इनके खानदानों को मुबारकबाद पेश करता हूं। कोशिश होगी कि इख्तिसार में चंद बातें इसी उन्वान पर अर्ज करूं। कुरान करीम के दूसरे पारे और सूरह बकरा की एक आयत मुकद्दसा मैंने तिलावत की, जिसका तर्जुमा यह है, यसअलूनका अनिल अहिल्ला। महबूब पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपसे चांद के बारे में ये पूछते हैं कि चांद कभी बढ़ता है कभी घटता है, महीने के शुरू के दिनों में चांद छोटा होता है, फिर वक्त के साथ साथ चांद बड़ा होता रहता है। हिलाल पहली तारीख के चांद को कहते हैं, इसलिए चांद देखने की कमेटी का नाम रूयत हिलाल कमेटी है। और फिर दूसरी और तीसरी तारीख के चांद को कमर कहते हैं। तेरहवीं चौदहवीं पंद्रहवीं रात के चांद को बदर कहते हैं। और फिर इन तीनों में भी ज्यादा मशहूर और इतलाक चौदहवीं रात के चांद पर बदर का होता है। अरबी जबान में चांद के लिए तीन लफ्ज हैं, हिलाल कमर बदर, तीनों का माना मुश्तरका तौर पर चांद है, मगर इनमें फर्क है। हिलाल पहली का चांद, कमर बाद की तारीखों का चांद, और बदर उर्फ आम में चौदहवीं रात का चांद। पहली रात का चांद छोटा होता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता वो चांद बढ़ता रहता है, हत्ता के चौदहवीं रात का चांद मुकम्मल होता है, उसकी रोशनी बहुत ज्यादा होती है, और इन रातों को चांदनी रात कहा जाता है। और फिर यही चांद दोबारा छोटा होना शुरू हो जाता है, पहले ऊपर जाता है फिर नीचे, पहले रोशनी ज्यादा फिर कम। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा, ये चांद बढ़ता और कम क्यों होता है, घटता क्यों है, इसकी वजह क्या है? तो अल्लाह ने जवाब दिया, आप फरमा दीजिए, ही या मवाकीतु लिन्नास वल हज, ये लोगों के लिए वक्त पहचानने का जरिया और आला है। हज कब होना है उसका फैसला भी चांद के एतबार से, चांद के महीने में जिलहिज्जा में होना है, हज के जानने का भी ये जरिया और आला है। और आगे फरमाया, वलैसल बिर्रु बिअन्तातुल बुयूत मिन ज़ुहूरिहा, ये कोई नेकी नहीं है कि तुम घरों में उसके पीछे से पुश्त की तरफ से दाखिल हो वो, वलाकिन्नल बिर्र मन इत्तका, नेकी उसकी नेकी है जो तकवा इख्तियार करे। वातुल बुयूत मिन अबवाबिहा, घरों में दरवाजों से आओ और अल्लाह से डरो ताकि तुम कामयाब हो जाओ। इस आयत मुबारका का शान नुज़ूल यह है कि जमाने जाहिलियत में भी मुशरिकीन कुफार भी हज किया करते थे, काफिर भी बैतुल्लाह का तवाफ किया करते थे, खाना काबा का तवाफ किया करते थे, हज किया करते थे। और उनके ये तरीका और आदत थी कि जब वो एहराम बांध लेते और एहराम बांधने के बाद हज या उम्रे के लिए रवाना सफर पर होते और मक्के के लिए रवाना होते, और कोई काम याद आ जाता, कोई चीज घर में रह जाती, तो वो अपने घर लेने के लिए जब आते तो दरवाजे से नहीं आते थे, वो दरवाजे से आकर अपना सामान लेकर जाने को गुनाह समझते थे कि जब हमने एहराम बांध लिया तो अब हम उम्रा या हज किए बगैर, बैतुल्लाह का तवाफ किए बगैर दोबारा कैसे अपने दरवाजे से
घर के दरवाजे से घर में दाखिल हों। और उसकी वजह बाद हजरात ने यह बयान की, वो ये समझते थे कि जिस गुनाह को लेकर मैं अपने घर के दरवाजे से निकला था, उन गुनाहों को माफ कराए बगैर और हज और उमरा किए बगैर मैं दोबारा उन गुनाहों के साथ अपने घर में कैसे जाऊं। ये जमाना है जाहिलियत के काफिर और मुशरिक करते क्या करते, वो अकब से नकब लगाते, अकब से नकब लगाते, अपने घर के पिछले हिस्से से या तो छत के जरिए, दीवार के जरिए, या सुराख करके, जैसे चोर सुराख करते हैं, वो इस तरह नकब लगाकर सुराख करके खिड़की निकालकर घर में दाखिल होकर अपना सामान लेकर फिर अपने सफर पर रवाना होते हैं। हज के बाद भी बाद मुफस्सिरीन लिखते हैं कि वो जब आते तो अपने उस दरवाजे से नहीं आते थे जो घर का दरवाजा होता, बल्कि पीछे से दीवार तोड़कर या दीवार के ऊपर से घर में आते थे। ये मक्के के काफिर और मुशरिक, और उस दौर के मुशरिक, सिर्फ मक्के के नहीं, जमाने जाहिलियत के मुशरिक कहीं भी रहते हों, खा मक्का रहते हों, मदीना रहते हों, वो हज और उमरे का एहराम बांधने के बाद फिर अपने घरों में अपने घर के दरवाजे से नहीं आते थे। एक सहाबी रवाना हुए, काफले के साथ हज के लिए रवाना हुए, निकले थे, उनको याद आ गई कोई मेरी जरूरी चीज घर रह गई है। वो वापस आए और वो दरवाजे से ही अपने घर गए, मोहल्ले वालों ने शोर मचा दिया, इन्होंने एहराम बांधा हुआ था बगैर हज के, बगैर उमरे के, बगैर मक्के में जाकर बैतुल्लाह के तवाफ किए, ये तो गुनाहगार हो गए, ये तो अपने दरवाजे से घर के अंदर चले गए। तो अल्लाह ने यह आयतें उतार दी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, यसअलूनका अनिल अहिल्ला कुल हिया मवाकीतु लिन्नास वल हज वलैसल बिर्रु बिअन तातुल बुयूत मिन ज़ुहूरिहा वलाकिन्नल बिर्र मन इत्तका वातुल बुयूत मिन अबवाबिहा वत्तकुल्लाहा लअल्लकुम तुफ्लिहून। ये कोई नेकी नहीं है, ये कोई इबादत नहीं है कि तुम घर की दीवार को तोड़कर, सुराख करके, खिड़की निकालकर, या सीढ़ी लगा के दीवार के ऊपर से, या सीढ़ी के जरिए दीवार पर चढ़कर फिर अगली सीढ़ी के जरिए नीचे सेहन में उतरो, ये कोई नेकी नहीं है। घरों के अंदर दरवाजों से आया करो। आप लोग अपने घरों में दरवाजे से दाखिल होते हैं या दीवार फलांग कर दाखिल होते हैं? हैं? जो जो दीवारें फलांग कर दाखिल होते हैं वो जवाब ना दें, जो दरवाजे से दाखिल होते हैं वो जवाब दें। कहां से दाखिल होते हैं? दरवाजे से। अब जाओगे घर में तो अपने घर के अंदर कहां से जाओगे, बोलो? हाँ, एक दरवाजे से निकलोगे, दूसरे दरवाजे में जाओगे, बाबुल उलूम से निकलोगे, बाबुल बैत में दाखिल होगोगे। एक दरवाजे से निकलोगे, दूसरे दरवाजे में जाओगे। बात यही याद आ गई, फिर भूल ना जाऊं, दरवाजे पर याद आ गई बात। तवज्जो है आपकी, मैं आपको एक मौजू की तरफ ले जाना चाहता हूं। दरवाजे से आदमी दाखिल होकर कहीं जाता है ना, अकेला दरवाजे में खड़े रहना तो मकसूद नहीं होता ना, अंदर जाना मकसूद होता है ना। तुम भी बाबुलूम के बाप से दाखिल होकर अंदर आए बैठे हो ना, तो मुझे भी कहीं आपको लेकर जाना है। अल्लाह ने एक मर्तबा मलकुल मौत से पूछा, मौत के फरिश्ते से पूछा कि तुमने कईयों की रूह निकाली, किसी की रूह निकालते हुए तुमने उससे यह भी पूछा कि तुमने दुनिया को कैसा पाया? तो हजरत इज़राइल अलैहिस्सलाम ने कहा, अल्लाह तूने लोगों को जिंदगी क्या दी है, जिस जो मैं उनसे पूछता, जिंदगी थोड़ी है, उस जिंदगी में वो दुनिया को क्या, दुनिया के बारे में क्या तबसरा कर सकता है। हाँ, एक ऐसी शख्सियत है जिसको आपने लंबी जिंदगी दी, उनसे मैंने सवाल किया, कैफा वजदत दुनिया, अल्लाह ने फरमाया वो कौन? कहा हजरत नूह अलैहिस्सलाम, क्योंकि उनकी तो सिर्फ तबलीग की उम्र 950 साल है, कुल उम्र उलमा कहते हैं 1000 साल, कुछ कहते हैं 1050 साल, ये बहुत लंबी उम्र है कि 1000 साल की जिंदगी हजरते
नूह अलैहिस्सलाम को मिले तो इज़राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया, या अल्लाह मैंने हजरत नूह अलैहिस्सलाम से पूछा था कैफा वजदत दुनिया, आपने दुनिया को कैसा पाया? तो अल्लाह ने फरमाया, क्या जवाब दिया उन्होंने? कहा हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, वजदत दुनिया कदारिन लहा बाबानी, मैंने दुनिया को पाया उस हवेली की तरह, उस घर की तरह, उस महल की तरह जिसके दो दरवाजे हों। आपने भी बड़े घरों के दो दरवाजे देखे हैं कि नहीं? एक दरवाजा अंदर आने का होता है, एक दरवाजा, बोलो, लिखा होता है ये इन गेट है या आउट गेट है। कचहरी जाओ ना, एक दरवाजा अंदर जाने का, एक बाहर निकलने का। बड़े बड़े लोगों के घर भी ऐसे ही होते हैं, दो दरवाजे होते हैं। तो कहा मैंने दुनिया को भी एक ऐसे घर की तरह पाया जिसके दो दरवाजे हैं। तो फिर आगे क्या हुआ? कहा दखल तो मिन बाबिन वाहिदिन व खरज तो मिन बाबिन वाहिदिन, मुझे तो ऐसे लगा जैसे मैं एक दरवाजे से दाखिल हुआ, दूसरे दरवाजे से बाहर निकल गया। हजरत नूह अली सलाम को जब दुनिया की 1000 साल से ज्यादा की लंबी उम्र भी ऐसे लगी कि एक दरवाजे से गए दूसरे दरवाजे से निकल गए, तो मेरी और आपकी जिंदगी क्या है? अब मैं जिस हिस्से में हूं, मैं कभी अपनी जिंदगी को सोचता हूं तो मैं ख्याल करता हूं, पता ही नहीं चला मेरी जिंदगी के 50 साल से जायद का अर्सा कैसे गुजर गया। तो ये जिंदगी भी उस घर की तरह है जिसके दो दरवाजे हैं, एक दरवाजे से आए थे दूसरे दरवाजे से चले गए, पैदा हुए थे अब मौत आ गई। दुनिया की जिंदगी ये है। तो वो लोग, बात ये दरमियान में आ गई थी, मैंने अर्ज किया, आते थे पीछे से अकब से नकब लगाकर, सुराख करके दीवार में या सीढ़ी लगाकर। अल्लाह ने फरमाया घरों में दरवाजों से आया करो, घरों में दरवाजों से आया करो। अल्लाह ताला उलमा की कब्रों को मुनव्वर फरमाए, और उन उलमा में हमारे ये शेखुल हदीस हजरत मौलाना अब्दुल मजीद साहब लुधियानवी रहमतुल्लाह अलैह भी, हकीमुल असर। यकीन करो मुझ समेत बहुत से लोगों के वो मुशफिक मेहरबान थे। मैं अगरचे उनसे मैंने बाकायदा पढ़ा नहीं, लेकिन मैं उनको अपने उस्ताद के दर्जे में और अपने आप को उनका शागिर्द समझता हूँ। मुझे उंगली पकड़ कर उन्होंने चलाया, मोहसिन मुरब्बी मुशफिक। उनकी नसबी औलाद कोई नहीं, उनके ना कोई बेटा ना कोई बेटी, औलाद नहीं थी उनकी, लेकिन अल्लाह ने उनको शागिर्दों की शक्ल में रूहानी औलाद ऐसी अता की है जिनको उनकी जिंदगी में जितनी मोहब्बत थी दुनिया से जाने के बाद भी उसमें कमी नहीं आई, बल्कि उसमें इजाफा ही हुआ है। इसलिए आप देखें हर साल इज्तिमा में हजरत के शागिर्द कहां कहां से आते हैं, उस मोहब्बत में आते हैं। और यकीन करो हमें हजरत मौलाना अब्दुल मजीद साहब लुधियानवी रहमतुल्लाह अली के मकाम और मर्तबा और कमालात और उनकी शान का और उनकी इल्मी शख्सियत का पता उनकी जिंदगी में इतना नहीं चला जितना उनकी वफात के बाद उनकी तफसीर पढ़कर उनकी किताबें पढ़कर पता चला कि ये कितने बड़े आलिम थे। और इस तफसीर का मुताला करो, मैं अल्हम्दुलिल्लाह इसका मुताला करता हूं, और इसी आयत की तफसीर में मैंने कई तफसीरें पढ़ी हैं, मगर बहुत सी वो बातें हैं जो मुझे किसी और तफसीर में नहीं मिली, इस तफसीर में मिली। इसकी कदर करो। हजरत ने भी ये बात लिखी है, बाकी मुफस्सिरीन ने भी लिखी है कि अल्लाह ने ये जो फरमाया कि घर में दरवाजों से आओ, तो सिर्फ इतनी बात नहीं कि घर के अंदर दरवाजों से आओ, बल्कि अल्लाह ने एक उसूल बता दिया है कि हर काम को काम के तरीके पर करो, हर काम को काम के तरीके पर करो, जो उस काम का तरीका हो उसके मुताबिक करो। अगर तुम उस काम को उस काम के तरीके के मुताबिक नहीं करोगे तो यह भी उसी तरह गलत होगा जैसे जमाने जाहिलियत के काफिर और मुशरिक घरों में दरवाजों की बजाय पिछली तरफ से आते थे। वातुल भयूत अमीन अबवाबिहा ने ऐसा उसूल बताया है जिससे आप हजारों मसाइल निकाल सकते हैं और अपने हजारों कामों और आमाल को दुरुस्त कर सकते हैं।
वो कैसे, ये उसूल समझ लो, कुरान समझो। वातुल बुयूत मिन अब्वाबिया, तकरीर का उन्वान है वातुल बुयूत मिन अब्वाबिया। दरवाजों घरों में आओ कहां से, बोलो। तो सिर्फ घर दरवाजा मुराद है या ये मुराद है कि हर काम को उसके तरीके के मुताबिक करो। उसूल बताया है और उस उसूल से सैकड़ों हजारों मसाइल निकलते हैं। क्या उसूल बताया? उसूल ये बताया कि अल्लाह ने और उसके पैगंबर ने, कुरान ने और हदीस ने, शरीयत ने और इस्लाम ने जो आपको काम कहा है उस काम को उसी तरीके पर करो जिस तरीके पर इस्लाम ने, शरीयत ने और कुरान ने कहा है। उसको अगर तुम गलत तरीके पर करोगे तो वो गुनाह होगा। और इससे ये बात समझ में आई है कि जिसको शरीयत ने गुनाह कहा वो गुनाह होगा, जिसको शरीयत ने गैर जरूरी कहा वो गैर जरूरी होगा, जिसको शरीयत ने जरूरी कहा वो जरूरी होगा, जिसको शरीयत ने जायज कहा वो ही जायज होगा। अगर तुमने अपनी तरफ से जायज और नाजायज के मेयार कायम किए, अगर तुमने अपनी तरफ से जरूरी और गैर जरूरी के फैसले किए तो ये उसी तरह गलत होगा जैसे मुशरिकीन और कुफार का ये अमल गलत था। ये फैसला तुमने नहीं करना, मैंने नहीं करना। वो जो घर में दरवाजे से आता था उसको गुनाहगार समझते थे और वो दरवाजे से इहराम बांधने के बाद अपने घरों में दरवाजे से आने को गुनाह समझते थे और जरूरी ये समझते थे कि आप घर में दरवाजे से ना आए बल्कि पीछे से आ जाएं या ऊपर से आ जाएं, दीवारें फलांग कर आ जाएं। आजकल भी दीवारें फलांग कर हमारे घरों में कोई आते हैं कि नहीं आते हैं? है? कभी कभी आते हैं। कौन आते हैं? है? नहीं, चोर भी आते हैं और भी लोग आते हैं। हमारे किसी को पकड़ना हो तो पुलिस वाले भी आ जाते हैं। तो उनको ये सुनो, उनको समझना चाहिए, बताओ उनको वातुल बुयूत मिन अबवाबिहा, और दरवाजे में भी इजाजत लेकर आओ, दरवाजे तोड़कर बगैर इजाजत के ना हो। मदरसे में भी आना हो तो मदरसे का भी दरवाजा होता है, दरवाजों से आओ, दरवाजे तोड़कर मत आओ, दीवारें फलांग कर मत आओ। ये काम मुसलमान का और मोमिन का नहीं है, अल्लाह कह रहा है ये मुशरिक और काफिर का है। वक्तुल बुयूत मिन अब्वाबिया। उसूल क्या हुआ कि जिसको अल्लाह ताला ने जायज कहा उसको जायज समझो। अब जायज था ये बात, अगरचे जायज है कि अगर आप अपनी घर में ये करना चाहे कि पीछे से आए दरवाजा दीवार तोड़कर आए, आपका मकान है, आपको इजाजत है। लेकिन अगर आप इस तरह पर आने को जरूरी समझेंगे और दरवाजे से आने को गैर जरूरी समझेंगे, इस तरह से आने को इबादत और नेकी समझेंगे, दरवाजे से आने को गुनाह समझेंगे, तो जो चीज फी हद्दी जाती ही जायज भी हो मगर इस तरह समझे वो जायज नहीं रहती, वो नाजायज हो जाती है। जो चीज फी हद्दी जाती गुनाह ना हो मगर ये नजरिया कायम कर लिया जाए कि शरीयत ने गुनाह नहीं कहा, तुमने उसको गुनाह कर दिया, कह दिया, तो फिर तुम्हारे कहने से वो गुनाह नहीं होगी। और ये बात हजरत ने लिखी है, इस किताब में लिखी है कि इससे ये उसूल भी मालूम हुआ है कि हर अमल को उसके दर्जे पर रखो। जो फर्ज है उसको फर्ज कहो, जो वाजिब है उसको वाजिब कहो, जो सुन्नत है उसको सुन्नत कहो, जो मुस्तहब है उसको मुस्तहब कहो। अगर तुमने फर्ज को मुस्तहब बना दिया, मुस्तहब को फर्ज बना दिया, वाजिब को गैर वाजिब बना दिया, गैर वाजिब को वाजिब बना दिया, तो ये भी इस आयत की खिलाफ वर्दी है, वातुल बुयूत मिन अब्वाबिहा के खिलाफ। हर अमल को उसके दर्जे पर रखो। और फरमाते हैं हजरत भी और तमाम मुफस्सिरीन भी कि इससे अल्लाह ने हमें बिदअत की निशानी और अलामत भी बता दी। कैसे? बिदअत किसको कहते हैं?
बिदत कहते हैं वो चीज जो नेकी और इबादत नहीं है, जो अजर और सवाब नहीं है, भले की जाती जायज हो लेकिन आप और मैं अपने ख्याल से अपने तौर पर उसको अगर इबादत बना देंगे, नेकी बना देंगे, उसको सवाब और अजर करार दे देंगे और क्या वो जो नहीं वो कर रहा उसको बुरा बला कहेंगे, तो वो हमारी बिदत बन जाएगी, वो फिर गुनाह बन जाएगी, वो चीज जायज भी होगी तो नाजायज हो जाएगी। और हजरत ने इसकी एक बड़ी प्यारी मिसाल दी, फरमाया अगर एक आदमी नमाज फजर के वक्त में, नमाज फजर से पहले या नमाज फजर के बाद पानी पीना, और मैं कहता हूं चाय पीना, आजकल बहुत से लोग हैं जो कहते हैं कि हमें बेड टी चाहिए, बिस्तर से उठे तो चाय मिल जाए, अगर कोई ये चाय पीना जायज है, लेकिन अगर कोई इस चाय और पानी पीने को इबादत समझ ले, इसको सवाब समझे, एक को इसको नेकी समझे, और जो चाय नहीं पीता सोकर उठ के, पानी नहीं पीता उसको वो गुनाहगार समझे, आप बताइए ये पानी पीना और चाय पीना भी इबादत का बनाएगा या फिर ये गुनाह बन जाएगा, ये अब नाजायज बन जाएगा, इसलिए कि शरीयत ने उस चीज को लाजिम नहीं किया तुम लाजिम कर रहे हो, शरीयत ने उसको जरूरी करार नहीं दिया तुम जरूरी करार दे रहे हो, शरीयत ने उसको इबादत करार नहीं दिया तुम इबादत करार दे रहे हो, शरीयत ने उसको नेकी करार नहीं दिया तुम नेकी बना रहे हो, शरीयत ने उसको अजर सवाब का सबब नहीं कहा तुम अजर सवाब का सबब कह रहे हो, और शरीयत ने यह नहीं कहा कि जो ये नहीं पीता उठकर पानी या चाय वो गुनाहगार है तुम उसको गुनाहगार कह रहे हो, तो यही तो माना है बिदत का। कोई फौत हो जाए, कब्र में चला गया, अब उसको इंतजार है आपकी तरफ से कि आप कुरान पढ़कर उसको बख्शें, आप सदका खैरात करके मां बाप को बख्शें जो कब्रों में हैं, अपने रिश्तेदारों को भेजें वो इंतजार करते हैं, और खैर मदारिस के सालाना जलसे के एक इज्तिमा में हमारे जद्दे अमजद मौलाना खैर मुसा रहमतुल्लाह अलैह की वफात के बाद ताजियत ही बयान करते हुए रईस मुहद्दिसीन हजरत मौलाना मोहम्मद इदरीस कांदलवी रहमतुल्लाह अलैह ने बहुत प्यारी बात फरमाई, फरमाया कब्र ये एक जहान का नाम है और इस जहान को आलम बरज़ख कहते हैं, जिस दुनिया में जिस जहान में हम अब हैं ये आलम दुनिया है, इसके बाद आलम बरज़ख है, फिर आलम आखिरत है, ये कब्र वाला जहान दुनिया और आखिरत के दरमियान में है, बरज़ख का माना आड़ है, बरज़ख का माना दीवार है, बरज़ख का माना हिजाब है, बरज़ख का माना रुकावट है, फरमाया ये चूंकि आखिरत और दुनिया के दरमियान में दीवार है इसलिए इसको आलम बरज़ख कहते हैं, और फरमाया कब्र चार गज की जगह नजर आती है लेकिन जो अंदर वाला है उससे पूछो वो तुम्हें बताएगा कि कब्र पूरे जहान का नाम है और वो जहान दुनिया के जहान से भी बड़ा जहान है, इससे भी बड़ा जहान है, और फरमाया उस जहान का एक सिरा आखिरत से मिलता है एक सिरा दुनिया से मिलता है, वो दोनों के दरमियान है, कब्र में जाने वाला उसका ताल्लुक दुनिया से भी है उसका ताल्लुक आखिरत से भी है, ये है दरमियान में आलम बरज़ख और कब्र में है मगर इसका दुनिया से भी ताल्लुक आखिरत से भी ताल्लुक, फरमाया आखिरत से तो इस तरह ताल्लुक है कि अब मर जाने वाला कब्र में जाने वाला नमाज नहीं पढ़ सकता, रोजा नहीं रख सकता, जकात नहीं दे सकता, हज नहीं कर सकता, उम्रा नहीं कर सकता, तवाफ नहीं कर सकता, सदका खैरात नहीं कर सकता, इसके अमल की जिंदगी खत्म हो गई, आंख बंद हुई, नमाज खत्म, रोजा खत्म, जकात खत्म, हज खत्म, उम्रा खत्म, सदका खैरात खत्म, अब ये कब्र में जाकर ये नेक अमल नहीं कर सकता, ये जब तक जिंदा था ये कर सकता था, आखिरत में भी ये चीजें नहीं, तो इस लिहाज से इस जहान का ताल्लुक आखिरत से है, लेकिन दुनिया वाले इसके पीछे इसके वालिदैन, इसके पीछे इसके बेटे, इसकी बेटियां, इसके रिश्तेदार, इसके दोस्त, इसके शागिर्द जो कुरान पढ़ेंगे, जो दीन पढ़ेंगे, जो नमाज पढ़ेंगे, सबका खैरात करेंगे, उसका सवाब इसको कब्र में मिलता रहेगा, इस लिहाज से कब्र वाले का दुनिया से भी ताल्लुक है, क्योंकि ये नेक अमल का सवाब दुनिया में मिल रहा है तो उसको भी पहुंच रहा है, इस लिहाज से उसका ताल्लुक दुनिया से भी है, उसका आखिरत से भी है, दुनिया से भी है, ये दरमियान की चीज है, इधर से चीज भेजो तो उसको पहुंचती है और उसको इंतजार होता है, लेकिन अगर आप बताओ भाई
मैयत के लिए इसाले सवाब के लिए शरीयत ने कोई दिन कोई वक्त मुकर्रर किया है? बोलो बोलो, जिन जिन की बात जो समझ आई है वो ऊंची आवाज से जवाब दें, कोई मुतय्यन किया है? लेकिन अगर आप मुतय्यन कर लें और आप उसको जरूरी करार दे दें कि आज मरा है लेकिन इसका हमने कुरान पढ़कर इसको जो बख्शवाना है, जो इसको भेजना है, वो तो तीसरे दिन, वो तो दसवें दिन, वो तो चालीसवें दिन, तो आप मुझे बताइए इसको आप क्या कहेंगे? इसको बिदत कहेंगे कि नहीं कहेंगे? क्यों? एक चीज जो शरीयत ने जरूरी करार नहीं दी थी तुमने जरूरी करार दे दी। ये बातुल बुयूत मिन अबवाबिहा में जो अल्लाह ने उसूल बयान किया उसके खिलाफ है। आप इसाले सवाब के लिए दिन मुतय्यन करें, वक्त मुतय्यन करें, तो याद रखो ये जायज नहीं होगा। जिस वक्त आपका जी चाहे आप पढ़ें और बख्शें। और इसी तरह मेरे दोस्त और भाइयों, कब्रों पर जाना चाहिए कि नहीं जाना चाहिए? लेकिन अगर आप कहें जी हम तो 10 मुहर्रम को जाएंगे, उससे पहले नहीं जाएंगे, आपने दिन मुतय्यन कर दिया, ये बातुल बुयूत मिन अबवाबिहा के खिलाफ, ये उसके खिलाफ है, उसूल के खिलाफ है। अल्लाह ने नहीं ये कहा, तुमने मुतय्यन कर दिया। हजरत जी जरा तशरीफ रखो, थोड़ी देर थक जाओगे। नहीं नहीं कोई नहीं, बैठ जाओ, कोई गल नहीं। ये कितने नहीं जानते हजे? क्यों भाई, आखिर वक्त तक बैठे रहोगे? और बोलो, जो जो कहते हैं बैठे रहेंगे दुआ तक, ये बरकत हासिल करेंगे, हदीस पढ़ेंगे, वो हाथ खड़ा करें, सीधा हाथ खड़ा करो। माशाल्लाह, अल्लाह इनके इरादे को मुबारक फरमा। इसाले सवाब के लिए दिन मुकर्रर करना, ये बातुल बुयूत मिन अबवाबिहा के खिलाफ है। अल्लाह ने कहा था घरों में दरवाजों से आओ, ये उसूल बताया था। कब्रों पे जाना, आपने दिन मुतय्यन कर दिया। जाते हो कब्रों पर के नहीं जाते हो? बोतो है, नहीं जाते। अपने मां बाप की कब्र पर नहीं जाते हो? हफ्ते में एक दफा जो अपने वालिदैन की कब्र पर जाएगा उसको बहुत बड़ा अजर और सवाब अल्लाह अता फरमाते हैं। कम से कम हफ्ते में एक दफा जाया करो। अल्लाह मुझे भी तौफीक दे, आपको भी तौफीक दे। तो मेरे दोस्त और भाइयों, मैं ये बात अर्ज कर रहा था, इस मौजू को समेटता हूं, मुख्तसर करता हूं कि आप इसाले सवाब का, कब्रों पर जाने का कोई दिन मुतय्यन कर लें। आजकल हमने एक और किया हुआ है, ये चंद दिन पहले हमने हदीस पढ़ी तो उसमें भी ये बात आई, लोग कब्रों के ऊपर क्या डालते हैं? टहनियां। क्या डालते हैं? टहनियां डालते हैं ना, ये छड़ियां डालते हैं, ये दरख्तों की। हुजूर अली सलाम ने अपनी जिंदगी में सिर्फ एक मर्तबा हुजूर अली सलाम ने ये किया, एक दफा के अलावा कभी नहीं किया। हालांकि हुजूर की जिंदगी में कितने लोगों का इंतकाल हुआ? एक मर्तबा किया। हुजूर ने फरमाया इन कब्र वालों को अजाब हो रहा है, दो कब्रें थी, फरमाया इनको अजाब हो रहा है। और एक को अजाब किस बात पर हो रहा है? है? एक को अजाब इसी की चुगली करता था, इधर की बात उधर, उधर की बात इधर, लड़ाइयां कराता था। दूसरे को फरमाया इसलिए हो रहा है कि ये पेशाब के कतरों से नहीं बचता था, ये पेशाब से एहतियात नहीं करता था। तो हुजूर ने दोनों के ऊपर वो डाल दी, छड़ियां डाल दी, और दरख्त था उसके टहनियां, टहनियां रख दी। हुजूर को बदरिया वही मालूम हुआ कि आप ये करें, और सिफारिश भी हुजूर ने की, आपकी सिफारिश की बरकत से हम इनको माफ कर देंगे, इनकी कब्र का आदाब खत्म कर देंगे। ये सिर्फ एक मर्तबा हुआ और हमने इसको लाजमी समझ लिया, और हमने इसको इतना लाजमी समझा और दिन भी मुतय्यन कर लिया, पूरा साल नहीं डालेंगे, कब डालेंगे? बोलो तो 10 मुहर्रम से पहले फेंटी लगती रहे। और फिर लोगों, हुजूर ने तो इसलिए डाली थी कि उनको अजाब हो रहा था। आप जिनकी कब्रों पर डालते हैं, क्या आपको यकीन है कि इनको अंदर अजाब हो रहा है? और ऐसे जाहिल लोग हैं, अपने पीरों की कब्रों पर भी डालते हैं, क्या उसके पीर को कब्र में अजाब हो रहा है? हुजूर ने तो इसलिए डाला था कि कब्र में अजाब हो रहा है। यह जहालत है। तो मेरे दोस्तों, दीन को समझा करो, बिदात से बचो। ये बिदात, ये शरीयत का दरवाजा नहीं है, शरीयत का दरवाजा सुन्नत है। दीन का दरवाजा मेरे नबी का तरीका है।
इस्लाम पर अमल करने का तरीका मेरे पैगंबर की सुन्नत है। यह सुन्नत दरवाजा है शरीयत तक पहुंचने का, सुन्नत दरवाजा है अल्लाह की रजा तक पहुंचने का, सुन्नत दरवाजा है गुंबदे खजरा के मकीन तक पहुंचने का, सुन्नत दरवाजा है अल्लाह की रजा तक पहुंचने का, सुन्नत दरवाजा है जन्नत तक पहुंचने का, सुन्नत दरवाजा है कामयाबी का। शरीयत और इस्लाम पर दीन पर अमल करना है तो उसका दरवाजा सुन्नत है। इस दरवाजे से आओ, इस दरवाजे को छोड़ोगे तो ये जमाना जाहिलियत वाला काम होगा। और मेरे दोस्तों और भाइयों, यहां ये बात अब इनसे जल्दी जल्दी कर रहा हूं, ये बाबुल उलूम है। इस मदरसे का नाम क्या है? बाबुल उलूम। इसका माना क्या है? उलूम का दरवाजा, इलम का दरवाजा। गोया ये तालिबे इलम जब बाबुल उलूम से पढ़कर जा रहे हैं तो गोया उस्ताद इनको ये पैगाम दे रहे हैं कि तुमने 8 साल 9 साल 16 साल 17 साल जो पढ़ा है उसको दरस निजामी दीनी उलूम कहते हैं। ये तुम्हारे आगे इल्म दीन के अंदर दाखिल होने का दरवाजा है, इसको मंजिल न समझ लेना। बाबुल उलूम ने तुम्हें दरवाजा दिखाया है, तुम्हें दरवाजा दाखिल किया है, इसको कुल ना समझ लेना। यह ना समझ लेना कि हमें पूरा इल्म हासिल हो गया, नहीं। इस बाबुल उलूम ने यह कहा है, इस नाम ने तुम्हें बताया है कि कुरान और सुन्नत के समझने के लिए हमने तुम्हें दरवाजे के अंदर से दाखिल कर दिया। यह दरवाजा है। और मेरे अजीजों और दोस्तों, इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने हजरत मौलाना मुनीर अहमद साहब फरमाएंगे, शुरू में आपको पहले दिन बताया था कि बुखारी पढ़ने और इल्मे दीन और इल्मे हदीस को पढ़ने का दरवाजा भी याद रखो, वो दरवाजा है इन्नमल आमालु बिन्नियात। इखलास दरवाजा है, तकवा दरवाजा है, इत्तिबाए सुन्नत ये दरवाजा है। इन दरवाजों की हिफाजत करो, दरवाजों को बचाओ। और मैं आपसे कहता हूं, पाकिस्तान में और दुनिया में दीनी उलूम की इशात का दरवाजा दीनी मदरसे हैं। तमाम मदरसे बाबुल उलूम है, ये बाबुल इस्लाम है, ये बाबुल दीन है। अगर तुम इस्लाम और दीन को बचाना चाहते हो तो इन मदरसों को बचाओ। जो अपने दरवाजे को मजबूत करेगा उसका अंदर का घर महफूज हो जाएगा, जिसका दरवाजा कमजोर होगा चोर के लिए आसानी होगी। अपने दरवाजे मजबूत करो, और तुम्हारे ईमान और दीन के दरवाजे ये मदरसे हैं। पाकिस्तान का भी एक दरवाजा है। पाकिस्तान का दरवाजा क्या है? जो पाकिस्तान बनने से पहले कहा गया। पाकिस्तान का मतलब क्या? बुलंद आवाज से कहो, पाकिस्तान का मतलब क्या? ये पाकिस्तान का दरवाजा है, ये कलमा ए तैयबा पाकिस्तान का दरवाजा है। इस दरवाजे की हिफाजत करो। हुजूर अली सलाम तक पहुंचने का दरवाजा सहाबा है। और अहले इल्म ने लिखा है, हुजूर अली सलाम ने जो ये फरमाया, अना मदीनतुल इल्म व अलीयुन बाबुहा, मैं शहर इल्म हूं, अली उसका दरवाजा है। फरमाया ये उनकी फजीलत जुजी है, मगर इसका यह माना नहीं है कि अबू बकर दरवाजा नहीं, उमर दरवाजा नहीं, उस्मान दरवाजा नहीं, सारे सहाबा दरवाजा है। इसलिए कि हुजूर ने फरमाया, सहाबी कन्नुजूम वे यही इक्तदई तुम इक्तदई तुम, ये सब दरवाजे हैं। मगर अली रजी अल्लाह तआला को हुजूर ने उनकी खसूसियत के तौर पर फरमाया कि ये दरवाजा है। और याद रखो, हजरत मारूफ करखी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अल्लाह ताला जिस बंदे के साथ खैर का इरादा करते हैं, अल्लाह उसके लिए अमल का दरवाजा खोल देते हैं, नेक अमाल की तौफीक दे देते हैं। और जिसके साथ अल्लाह ताला उसके अमाल की वजह से शर का इरादा करते हैं, अल्लाह उस पर इलम का दरवाजा बंद कर देते हैं, मुनाजरे और झगड़े के दरवाजे खोल देते हैं। तो अजीज तलबा, झगड़े ना करना, मुनाजरे ना करना, इल्म का को इख्तियार करना, जिस पर अल्लाह खैर का इरादा करते हैं, इल्म के दरवाजे और अमल के दरवाजे खोल देते हैं। अपने दरवाजे ठीक करना, अपने उसूल ठीक रखना, अपने दरवाजों को मजबूत करना। और मुसलमानों, पाकिस्तान और दुनिया में दीन की इशात का दरवाजा मदरसा है। जिस तरह हुजूर अलैहिस्सलाम तक सहाबा के दरवाजे से गुजरे बगैर नहीं पहुंचा जा सकता, हुजूर वाले दरवाजे से गुजर कर गुजरे बगैर अल्लाह तक नहीं पहुंचा जा सकता। अल्लाह तक पहुंचने का दरवाजा हुजूर अलैहिस्सलाम है, हुजूर तक पहुंचने का दरवाजा सहाबा है।
इसके बगैर नहीं पहुंच सकते। इसी तरह याद रखो, दीनी उलूम तक पहुंचने का दरवाजा ये मदरसे हैं। अल्लाह की रजा तक नहीं पहुंच सकते जब तक इन मदरसों से नहीं गुजरोगे। ये तमाम मदरसे बाबुल उलूम हैं, ये तमाम के तमाम अबवाबुल उलूम हैं, ये इल्म के दरवाजे हैं। दुनिया में जहां जाकर देख लो, कुरान का इलम, हदीस का इलम, शरीयत का इलम, ये आपको बगैर मदरसे के कहीं नजर नहीं आएगा, मदरसे से मिलेगा। इमाम बुखारी रहमतुल्लाह ने बताया, कुरान को समझना हो तो हदीस जरूरी, हदीस दरवाजा है, और हदीस को समझना हो तो फिका उसका दरवाजा है। फिका के दरवाजे से गुजरोगे तो हदीस समझ आएगी, हदीस और सुन्नत के दरवाजे से गुजरोगे तो कुरान समझ में आएगा। आजकल हमारे इन दरवाजों को लोग और दुनिया की ताकतें, तागुती ताकतें कमजोर करना चाहती हैं, इन दरवाजों को तोड़ना चाहती हैं और दरवाजों की हिफाजत करना। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया था, ख्वाब देख, हजरत उमर को भी दरवाजे से तशबीह दी थी, एक सहाबी ने गालिबन बताया था, तो पूछा तुम वो दरवाजा तोड़ा जाएगा, तो हाँ तोड़ दिया जाएगा। मुराद इससे उमर की शहादत थी, वो टूटा, फितरे आ गए। अपने दरवाजों की हिफाजत करो। आजकल मुझे लोग कहते हैं, मदरसों के मौलवी परेशान है बेचारे, फोन करते हैं, ये हमारे पास फार्म आ रहे हैं, मुख्तलिफ फार्म आ रहे हैं, महकमा औकाफ की तरफ से फार्म आ रहे हैं, क्या करें। मैंने कहा जो फार्म लेकर आए उस फार्म को लेकर रख लो, और उससे कह दो विफाकुल मदारे से राबता करो, और साथ ये बात भी उनको कह दो कि तुम हमसे पूछते हो तुम्हारी मस्जिद वक्फ मदरसा वक्फ, इसकी तफसील बताओ, हम किस किस की तुझे तफसील बताएंगे, हमने तो अपनी जिंदगी भी वक्फ की हुई है, हमने तो अपनी उस औलाद को भी वक्फ कर दिया जो अभी पैदा नहीं हुई, हमने तो अपनी नस्लों को भी दीन के लिए वक्फ कर दिया है, और वक्फ किया अल्लाह के नाम पर, लिहाजा अब कवाए पूछने तो अल्लाह से पूछो, उधर रब्ता करो। कभी कोई रजिस्ट्रेशन का फॉर्म लेकर आ जाता है, मैं आपसे कहता हूं परेशान होने की जरूरत नहीं। जब मैं हजरत मौलाना सलीमुल्लाह खान साहब रहमतुल्लाह अलैह से कहा करता था, हजरत फुलान तंग कर रहा है, फुलान तंग कर रहा है, फुलान कानून बन रहा है, तो वो मुझे चुटकी मारकर फरमाते थे, हनीफ परेशान ना हो, कुछ नहीं होगा। तो मैं भी मदरसों वालों को कहता हूं, फिक्र ना करो, कोई परेशान ना हो, कुछ नहीं होगा इंशाल्लाह। आपने देखा मदरसा बंद नहीं हुआ, मदरसे को बंद करने का ख्वाब देखने वाले खुद बंद हो गए, बंद बैठे हैं। इस दरवाजे की हिफाजत करो, इन दरवाजों को मजबूत करो, इन दरवाजों से तुम्हें इस्लाम मिलेगा। बिस्मिल्लाह और औज़ु बिल्लाह, ताअव्वुज और तस्मिया, ये दरवाजा है कुरान की तिलावत का। कुरान पढ़ना है ना, तो उसके लिए पहले क्या पढ़ोगे, औज़ु बिल्लाह बिस्मिल्लाह रहमानी, ये बिस्मिल्लाह और औज़ु बिल्लाह, ये ताअव्वुज़ और तस्मिया, ये कुरान की तिलावत का दरवाजा है। और मेरे और आपके ईमान में आने का दरवाजा क्या था, कलमा शहादत, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु, ये दरवाजा बना इस्लाम में आने का। आपकी मेरी शादी हुई, निकाह हुए हमारे, तो हमारे निकाह में बीवी तक पहुंचने का दरवाजा क्या बना, मैंने कबूल किया। कितना मजा आ रहा है तुम्हें भी, जब मौलवी कहलाता है ना, मैंने एक मौलवी साहब ने कहा, कहो मैंने अपने लिए कबूल किया, वो कहते हैं मैंने आपके लिए कबूल किया कहते मैंने आपके लिए कबूल किया, ये ना कह देना कहीं, तो इसलिए हम कहलवाते मैंने अपने लिए। अब ये कबूल किया, ये दरवाजा है, ये इजाब कबूल दरवाजा है, इखलास दरवाजा है। अब मदरसा ये दीन की हिफाजत का दरवाजा है, दीन की इशात का, इस्लाम की इशात का दरवाजा है। हुजूर ने मक्का से मदीना हिजरत की, ये हिजरत दरवाजा बन गई इस्लाम के गलबे का, ये हिजरत दरवाजा बना इस्लाम के फतुहात का। इसलिए इस्लामी साल का आगाज हिजरत से हो रहा है, हिजरत के वाक्य से हो रहा है। ये बाबुल इस्लाम बना, बाबुल फतुहात बना,
तो मेरे दोस्तों ये बाबुल उलूम भी हैं, ये बाबुल इस्लाम भी हैं, ये बाबुल कुरान भी हैं, ये बाबुल नबी भी हैं, ये बाबुल सहाबा भी है, ये बाबुल ताबईन भी है, ये बाबुल दीन भी है। अपने इन मदरसों को दरवाजा समझो, इनकी हिफाजत करो, इन पर नकम मत लगाओ, इनको पीछे से कमजोर मत करो, इन मदरसों के अंग को खराब करने की कोशिश मत करो। जब तक मदरसा है इस्लाम है, जिस दिन मदरसा नहीं होगा इस्लाम भी नहीं होगा, और जब तक मदरसा है पाकिस्तान है, इसकी हिफाजत करो। वाखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह। जज़ाक अल्लाह खैर। सामिन दीवकार, जैसा कि आप हजरात देख रहे हैं कि स्टेज पर कसीर उलमा, कसीर सुलहा मौजूद हैं, खैरुल मदारिस से आए हुए मुफ्ती मोहम्मद अब्दुल्ला साहब दामत बरकातहुमुल आलिया, वो तशरीफ लाए, उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। इसी तरह मौलाना अब्दुल अजीज साहब सरगोधवी के साहिबजादे रहमतुल्लाह अलैह, उनके साहबजादे वो भी तशरीफ लाए हुए हैं, राव जफर साहब, उनका भी शुक्रिया अदा करते हैं। इसी तरह मकामी उलमा कसीर तादाद में स्टेज पर मौजूद हैं, कारी मोहम्मद यकूब साहब दारुल कुरान से, इसी तरह मौलाना रिहान फारूकी साहब समुंदरी से वो तशरीफ लाए हुए हैं, उकाड़ा से भी तशरीफ लाए हुए हैं मेहमान, इन सारे मेहमानों का शुक्रिया अदा करते हैं। अब मैं मुख्तसर से वक्त के लिए खतीब अहले सुन्नत मुकर्रर शोला बयां हजरत मौलाना ज़हीर अहमद ज़हीर साहब दामत बरकातहुमुल आलिया की खिदमत में गुजारिश करता हूँ कि वो माइक पर तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। इंशाल्लाह ये आपको बतलाएंगे कि आप लोगों ने मदारिस को क्या दिया है और मदारिस ने आपको क्या दिया है। السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا صدق الله العظيم। اے رب کریم اپنے کریمانہ کرم سے ऐ रब्बे करीम अपने करीमाना करम से इस कौम को फिर शौकत सिद्दीक को उमर दे, कहो आमीन। अपनों के लिए जिले उस्मान अता कर, गैरों से निपटना हो तो हैदर का जिगर दे। इंतहाई लायक सत तकरीम एजाज मेरे मोहतरम मुकर्रम मोहतशम हजरात असाज़े कराम, बिलखुसूस मुर्शिदी व मुरब्बी पीरे तरीकत हजरत मौलाना हाफिज नासिरुद्दीन खाकवानी साहब दामत बरकातहुल आलिया, कायदे मदारिस दीनिया आयतुल खैर हजरत मौलाना कारी मोहम्मद हनीफ जालंधरी साहब दामत बरकातहुल आलिया, पीरे तरीकत यादगार असलाफ हजरत मौलाना साजा खलील अहमद साहब दामत बरकातहुल आलिया, दीगर स्टेज पर जलवा फगन अकाबरीन अहले हक हजरत कायदे मदारिस दीनिया के बाद उन्हीं से लिया हुआ सबक आपकी खिदमत में चंद लफ्जों में पेश करता हूं। मेरे मोहतरम मुकर्रम बुजुर्गों भाई और दोस्तों, जुमातुल उखरा का महीना जा रहा है और जो जुमातुल मुबारक गुजरा है आप जानते हैं कि 22 जुमातुल उखरा इस बार जुमातुल मुबारक को गुजरी है। इमाम सहाबा अफजलुल बशर इबादुल अंबिया जानशीन पैगंबर सुसरे पैगंबर हजरत सैयदिना सिद्दीक अकबर झूम के कह दीजिए रजी अल्लाह ताला अनहो का यौम वफात है और हम अपनी इल्मी निस्बत के हवाले से सारे अल्हम्दुलिल्लाह सिद्दीकी बैठे हैं।
बैठे हैं या नहीं बैठे? मेरे मोहतरम दोस्तों, रहमते कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सारे सहाबा सिद्दीक हैं और अबू बकर सिद्दीक सिद्दीक अकबर है, सारे सिद्दीक हैं। अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हो और सारी सिद्दीकीन की जमात के इमाम है। मैं इस वक्त इस तफसील में नहीं जाना चाहता, लेकिन इतना कहना चाहता हूं, बाद पैगंबर की दुनिया से रहलत के बाद जो फितने आए, जिस तरह के हालात आए, उन हालात का मुकाबला सच्चे सिकंदरी बनकर जानशीन पैगंबर खलीफा बिला फसल सैयदिना सिद्दीक अकबर ने जैसे किए, आप हिंदुस्तान के हालात पे नजर करें, अंग्रेज की आमद से लेकर 1857 की जंग आजादी तक तकरीबन 25 सदियों में जिन जिन फितनों ने जिस तरह जन्म लिया, जैसे हालात आए, जैसे वाकियात आए, रब ने उन सब हालातों वाकियात का मुकाबला करने के लिए सिद्दीक अकबर की नस्ल से कासिम नानोतवी सिद्दीकी को चुना। कहो सुभान अल्लाह, जो कासिम नानोतवी के रूहानी फतंद बैठे हो वो कहो सुभान अल्लाह। हजरत नानोतवी सब कह दो रहमतुल्लाह ताला अलैह, हुज्जत अल इस्लाम वल मुस्लिमीन, हजरत मौलाना मोहम्मद कासिम नानोतवी ने हिंदुस्तान में तालुम देवबंद का ज्ञान अमल में लाकर वो सिद्दीकी किरदार अदा किया। और किस तरह हजरत सिद्दीक अकबर ने हम आज हर तरफ उठने वाले फितनों का मुकाबला किया। और मेरे उस्ताद मोहतरम हजरत अल्लामा डॉक्टर खालिद महमूद साहब एक अजीब जुमला हजरत सिद्दीक अकबर के निजाम हुकूमत के बारे में कहते थे, वो फरमाते थे हजरत सिद्दीक अकबर के निजाम हुकूमत को समझना तो एक जुमला काफी है कि सिद्दीक अकबर ने अपने किसी एक दुश्मन को गिराने के लिए किसी दूसरे दुश्मन का साथ नहीं लिया है। समझ आई तो कहो सुभान अल्लाह। एक दुश्मन को खत्म करने के लिए यही हजरत फरमा रहे थे, उसूलों पे सौदाबाजी नहीं की है, एक दुश्मन को गिराने के लिए दीन के किसी दूसरे दुश्मन के साथ समझौता नहीं किया है, यही सिद्दीकी मिजाज अल्हम्दुलिल्लाह जमात देवबंद को मिला है। कहो अल्हम्दुलिल्लाह। मेरे मोहतरम दोस्तों, हजरत ने फरमाया कि मदरसे को आपने क्या दिया, मदरसे ने आपको क्या दिया, आपके सामने है, आपने मदरसे को क्या दिया, मदरसे ने आपको शेखुल हदीस दिया, आपने एक पठान का बच्चा दिया था, मदरसे ने आपको मुफ्ती महमूद बना के दिया है, आपने मदरसे को एक पहाड़ी इलाके में रहने वाला बच्चा दिया था, मदरसे ने आपको मौलाना सरफराज खान सफदर बना के दिया है, आपने मदरसे को सिद्दीक अकबर की आवाज से दिया तो मदरसे ने आपको कासिम नानोतवी बना के दिया है, आपने मदरसे को फारूक आजम की औलाद से बच्चा दिया, मदरसे ने आपको अशरफ अली थानवी फारूकी बना के दिया है, आपने मदरसे को हजरत उस्मान गनी की औलाद से एक बच्चा दिया, मदरसे ने आपको अल्लामा शबीर अहमद उस्मानी, अल्लामा जफर अहमद उस्मानी बना के दिए, आपने मदरसे को हजरत अली के खानदान का बच्चा दिया, मदरसे ने आपको मौलाना सैयद हुसैन अहमद बदरी बना के दिए, मदरसे ने आपको मौलाना सैयद मुर्तजा हसन चांदपुरी बना के दिए, आपने मदरसे को हजरत असर हुसैन की औलादों से बच्चा दिया, मदरसे ने आपको सैयद अतुल्लाह शाह बुखारी बना के दिया है, आपने मदरसे को हजरत अबू अय्यूब अंसारी की औलाद से बच्चा दिया, मदरसे ने आपको फकीह मिल्लत हजरत मौलाना रशीद अहमद साहब गंगोई बना के दिए, आपने मदरसे को क्या दिया, मदरसे ने आपको क्या दिया, आपने मदरसे को एक अराई का बच्चा दिया था, मदरसे ने मौलाना खैर मोहम्मद जालंधरी बना के दिए, कहो सुभान अल्लाह, मदरसे ने मौलाना मोहम्मद अली जालंधरी बना के दिए, मदरसे ने एक किसान के बच्चे को मौलाना अब्दुल मजीद लुधियानवी बना के दिया है, मदरसे ने एक स्कूल कॉलेज के बच्चे को मौलाना तारिक जमील बना के दिया है, आपने मदरसे को एक आंखों से मजदूर बच्चा दिया था, मदरसे ने कारी हनी पुल्तानी बना के दिए, आपने मदरसे को गुजर का बेटा दिया था, मदरसे ने आपको मौलाना जियाउल कासिमी बना के दिया है,
आपने मदरसे को, मदरसे को आपने किसानों देहातियों के बच्चे दिए, मदरसे ने आपको गाजी बना के दिए, मदरसे ने आपको शहीद दिए, मदरसे ने आपको कुफर की आंखों में आंखें डाल के हक कहने वाले दिए, आपने मदरसे को पैदाशी तौर पर टांगों से माजूर बच्चा दिया, मदरसे ने मुफस्सिरे कुरान मौलाना असलम शेखुपुरी शहीद बना के दिया है। ये एक तवील फहरिस्त है मेरे मोहतरम दोस्तों, बुजुर्ग और भाइयों, आपने मदरसे को एक एक पाई, एक एक पैसा, एक एक दाना दिया है। अल्हम्दुलिल्लाह, मदरसे ने आपको रिजल्ट दिया है, मदरसे ने इमाम दिया, मदरसे ने खतीब दिया, मदरसे ने मुफ्ती कम नहीं होने दिए, मदरसे ने एक शख्स हदीस के जाने के बाद हकीमुल असल हजरत मौलाना अब्दुल मजीद साहब लुधियानवी जब दुनिया से रुखसत हो रहे थे, ऐन उस वक्त में 35 शेखुल हदीस पाकिस्तान के मदारिस में हजरत उस्ताजी के शागिर्द पढ़ा रहे, 35 शेखुल हदीस। और जैसे हजरत कायदे मदारिस दीनिया ने फरमाया, तफसीर उसके बाद आ चुकी, उस्ताजी के नाम से मंसूब कुतुब उस्ताजी के दुनिया से जाने के बाद आ चुकी है। मेरे मोहतरम दोस्तों, ये घाटे का सौदा नहीं है, नफे का सौदा है। हजरत ने कैसा खूबसूरत बयान किया, तो मैं अपने अजीज भाई को कह रहा था कि ये पुराने हजरत हैं, इनकी नजर इस बात पे है कि मदारिस के जलसे ये तालीम बालगा के लिए होते हैं, इसलिए